दोस्तों, आपके मन में ये सवाल तो जरूर आया होगा कि आखिर कीबोर्ड में अल्फाबेट्स मिक्स क्यों होते हैं, ये सारे ABCD की तरह लाइन में क्यों नहीं होते। चलिए जानते हैं। असल में पहले टाइपराइटर में अल्फाबेट्स ABCD की तरह लाइन में होते थे। इस वजह से लोगों की टाइपिंग स्पीड बहुत ज्यादा होती थी और इस वजह से टाइपराइटर्स के मैकेनिज्म बहुत ही जल्दी खराब हो जाते थे। और इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए टाइपराइटर्स के अल्फाबेट्स को क्वेरिटी के हिसाब से बनाया जाने लगा। इस वजह से लोगों की टाइपिंग स्पीड थोड़ी कम हो जाती है और टाइपराइटर जल्दी खराब होने से बच जाते हैं। दोस्तों, इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।